अस्सलाम वालेकुम जी, अच्छी शॉपिंग.com में वेलकम। अच्छा, हमारे पास जेडल ब्रांड के अंदर एक नया मैकेनिकल कीबोर्ड आया है, तो आपको इसकी अनबॉक्सिंग और थोड़ा सा इसका वर्किंग एक्सपीरियंस चेक करवा देता हूँ। तो बॉक्स आप इसका देख सकते हैं, सिंपल सा बॉक्स है। ये रेड स्विच में आता है, तो रेड स्विच इसके ऊपर बना हुआ है। मॉडल इसका KL158 है। इसके अलावा बॉक्स पे कुछ इसकी ब्रांडिंग हुई हुई है। 104 कीज़ में ही आता है, यानी फुल कीबोर्ड है। इसमें नंबर पैड भी मौजूद है। उसके अलावा ये विंडोज़ और मैक दोनों को ऊपर पूरा सपोर्टेड है। कलर इसमें दो अवेलेबल हैं, एक ये वाइट है और एक ये ब्लैक है। हमारे पास जो है वो इस वक्त ये ब्लैक वाला कीबोर्ड है, इसमें वाइट भी आता है, लेकिन हमारे पास इस वक्त ये ब्लैक वाला है। डब्बे के बैक साइड पे जो है वो जेडल की ब्रांडिंग हुई हुई है और यहाँ पे कुछ इसकी कीबोर्ड की स्पेक्स लिखी हुई हैं। आप इसको लाजमी इसको रीड कर लें, ठीक है। बाकी बॉक्स को अनबॉक्स करते हैं। अच्छा, इसमें हमारे पास ये मैनुअल है, इसको लाजमी आप देख लिया करें। इसमें बाज़ औक़ात जो है ना कुछ अच्छी चीज़ें लिखी होती हैं जो नॉर्मली इंसान को पता नहीं होती, तो ये आप जो है ना एक दफ़ा इसको लाजमी देखा करें। कीबोर्ड बाहर निकालते हैं। ओह, कीबोर्ड काफ़ी अच्छा खासा वेट है। ये कीबोर्ड की आपको मैं क्वालिटी चेक करा दूँ करीब से। ये इसमें वॉल्यूम नॉब है, ये प्रेस भी होती है और ये वॉल्यूम कम डाउन के लिए भी काम आता है। ये जो है ये इसमें वैसे ही लोगो है, इसका कोई काम नहीं है। ये जब लाइट इसमें ऑन होती है तो ये बस रात के टाइम ये जलता है। इसके अलावा कीबोर्ड की आप क्वालिटी आप देख सकते हैं। टाइपिंग मैं इसको आपको अभी चेक कराता हूँ टाइपिंग करके। बाकी इसकी जो मटेरियल है वो मुझे गालबन मेटल लग रहा है, लेकिन मेटल नहीं है, शायद प्लास्टिक है, लेकिन कुछ अच्छी क्वालिटी का प्लास्टिक है क्योंकि काफ़ी इसका वेट है। ये इसके स्टैंड है। अच्छा, ये इसकी वायर जो है वो यहाँ से आप यहाँ से राइट से भी लेके आ सकते हैं और इसको लेफ़्ट से भी लेके आ सकते हैं। दोनों तरफ से आप इसकी वायर इसको लगा सकते हैं। बाकी अब मैं आपको इसकी जो है टाइपिंग स्पीड पहले करीब से चेक करा देता हूँ आपको इसकी आवाज़। पहले मैं आपको स्विच के बारे में बता दूँ कि स्विच इसमें रेड स्विच है, ठीक है। टाइपिंग मैं आपको पहले करीब से चेक कराता हूँ, फिर थोड़ा दूर करके चेक कराता हूँ। और अब मैं थोड़ा सा इसको नीचे रख के भी आपको टाइप करके दिखाता हूँ। रेड स्विच के अंदर इसकी आवाज़ जो है ना वो बहुत अच्छी है, क्योंकि इसका मटेरियल जो है ना वो बहुत अच्छा मटेरियल है, इसलिए इसकी आवाज़ जो है ना बड़ी नॉर्मल रेड स्विच से जो है ना इसकी आवाज़ थोड़ी सी बेहतर आवाज़ है। इसके अलावा अब इसकी जो इसमें लाइटिंग का बता दूँ तो इसमें जो है वो रेनबो लाइट्स हैं, तो रेनबो लाइट्स मैं आपको चेक करा देता हूँ। ये हमने इसको कनेक्ट कर दिया, लाइट इसकी ऑन हो गई हैं। अच्छा, लाइटिंग के जो इफेक्ट हैं वो मैं आपको ये FN की दबा के आप इसको INS का बटन दबाएंगे तो इसके जो लाइटिंग है वो चेंज होगी। इसमें 11 से 12 इफेक्ट हैं, मैं आपको सारे चेक करा देता हूँ एक एक करके। एक ये पहला, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स, 7, 8, 9, 10। उसके अलावा ये लास्ट 11। इसके अलावा आप अगर इसमें गेमिंग मोड ऑन करना चाहते हैं तो FN प्रेस करके आप 1 दबाएंगे तो इसमें गेमिंग की जो लाइट्स हैं वो डेडिकेटेड ऑन हो जाएंगी और वो रहेंगी। उसके अलावा FN दबा के आप ये वाला की दबा के रखेंगे तो उसके बाद आप जो भी की दबाएंगे वो की आप फॉर एग्जांपल आपने सिर्फ कुछ कीज़ के अंदर लाइट जलानी हो, जैसे इसमें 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 बाकी में आपने नहीं जलानी तो फिर आप इसको दोबारा FN दबा के दोबारा ये दबाएंगे तो ये अब लॉक हो जाएंगे। अब ये सिर्फ इन्हीं में लाइट जलेगी, बाकी किसी में नहीं जलेगी। इसको रीसेट करना हो तो दोबारा से आप इसको FN दबा के ये कर सकते हैं। तो लाइटिंग इसमें ये है, ये इसका वॉल्यूम नॉब है। बटन मैंने आपको इसके चेक करा दिए, रेड स्विच हैं इसमें,
कीबोर्ड बहुत अच्छा है, सॉलिड कीबोर्ड है, इसका वेट के हिसाब से लगता है कि ये बहुत अच्छा कीबोर्ड है और बहुत पायदार कीबोर्ड है। इसकी बिल्ड क्वालिटी जो है ना वो बहुत अच्छी है। तो ये इसकी अनबॉक्सिंग थी और थोड़ा सा शॉर्ट रिव्यू। आपने ऑर्डर करना हो तो अच्छी शॉपिंग.com पे जाके इसको ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं।